तीन ऐसे अलार्म क्लॉक जो आपको सुबह जगा के ही मानेंगे। नंबर 1, शॉक अलार्म क्लॉक। इस अलार्म क्लॉक में टाइम सेट करके हाथ में पहनकर सो जाने के बाद जब भी टाइम पूरा होगा तो ये जोरदार झटका देगा, जिससे पूरा नींद ही गायब हो जाएगा। नंबर 2, सनराइज अलार्म क्लॉक। ये अलार्म क्लॉक आवाज से नहीं बल्कि रोशनी से जगाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें अलार्म का टाइम पूरा होने के बाद ये लाइट ऐसा जलता है जैसे कि सुबह का सूरज निकल रहा हो, वो भी नेचुरल साउंड के साथ, जो आपको काफी अच्छा फील कराएगा। नंबर 3, वाइब्रेटिंग अलार्म क्लॉक। इस अलार्म क्लॉक में अलार्म सेट करके इसके वाइब्रेटिंग पैड को तकिए के नीचे रख देना है। उसके बाद टाइम पूरा होने के बाद वाइब्रेट करने के साथ साथ जोर जोर से आवाज भी करेगा, जो आपको जगा के ही मानेगा।